દિલ્હી બ્લાસ્ટની ઘટના બાદ સુરત પોલીસ એક્શન મોડમાં આવી ગઈ છે પોલીસ દ્વારા અલગ અલગ વિસ્તારોમાં વાહન ચેકિંગ તેમજ કામગીરી હાથ ધરવામાં આવી હતી ઝોન વિસ્તારમાં આવતા નવાપુર પોલીસ દ્વારા વાહન ચેકિંગ તેમજ પેટ્રોલિંગ કરવામાં આવ્યું હતું ડીસીપી રાઘવ જૈન ના નેતૃત્વમાં ઝોન ત્રણ એલસીબી અને મૈધરપુરા પોલીસના સ્ટાફ દ્વારા પેટ્રોલિંગની કામગીરી કરવામાં આવી હતી સુરત શહેર પોલીસ કમિશનર અનુભમ શ્રી અનુપમસિંહ ગરગી સૂચના તહેત सूरत शहर में जहाँ जहाँ भी किसी भी तरह की गहरेती या असामाजिक गतिविधि हो रही है उस पर जल्द से जल्द उन पर कंट्रोल करने की सूचना दी गई है और उसने सूचना मुजब यहाँ पे आज जोन थ्री विस्तार में महिंद्रपुरा पुलिस स्टेशन में नानपुरा और गोलवाड़ा एरिया के आसपास के इलाके में हम कॉम्बिंग की प्रक्रिया कर रहे हैं जिसमें कि जितने भी पुराने क्रिमिनल्स हैं प्रोहिबिशन के या जुगाड़ के उनके वहाँ जाके चेकिंग की जाएगी प्रिवेंटिव मेजर्स लिए जाएंगे ताकि किसी भी तरह की गैर रीति या इलीगल एक्टिविटी पे कंट्रोल किया जाए और साथ ही साथ इसके पश्चात हमारा व्हीकल चेकिंग का भी अभियान यहाँ पे चालू रहेगा जैसे कि हम जानते हैं कि कुछ समय पहले दिल्ली में बना हुआ था जो बहुत ही सीरियस किस्म का था उसके अंतर्गत यहाँ पे व्हीकल चेकिंग होगी ये भी एक प्रिवेंटिव मेजर रहेगा ताकि किसी भी तरह की गैर रीति या सस्पिशियस एक्टिविटी पर कंट्रोल किया जा सके जी जैसे कि मैंने बताया कि हम इन टोटल अपना पूरा भी जो सर्वेलेंस स्टाफ है जिनको पूरी तरह की इन्फॉर्मेशन रहती है उसके साथ हम पूरी टीम अंदर इस विस्तार में जाएंगे। जितने भी पुराने क्रिमिनल्स हैं उनकी चेकिंग करेंगे प्रिवेंटिव मेजर लेंगे साथ के साथ व्हीकल चेकिंग फूड पेट्रोलिंग और ड्रोन सर्वेलेंस भी की जाएगी और इंश्योर किया जाएगा कि कोई भी सस्पिशियस एक्टिविटी फ्यूचर में ना हो